हेलो एवरीवन, दिस इज वंदना कुलश्रेष्ठ एंड वेलकम टू माय चैनल इंग्लिश क्लासरूम ट्यूटर। इफ यू आर वाचिंग माय वीडियो फॉर द फर्स्ट टाइम, कंसीडर सब्सक्राइबिंग एंड डोंट फॉरगेट टू प्रेस द बेल आइकन सो दैट यू गेट नोटिफाइड व्हेनेवर आई अपलोड अ न्यू वीडियो। सो गाइस, टुडेज टॉपिक इज, टुडे आई एम गोइंग टू टीच यू द बॉल। दिस इज अ पोम एंड दिस इज फ्रॉम द CBSE क्लास 10th बुक फर्स्ट फ्लाइट। ओके, दिस इज फ्रॉम फर्स्ट फ्लाइट एंड दिस इज द फिफ्थ पोएम ऑफ योर बुक। ऑल राइट, द बॉल पोएम। बॉल मीन्स इट्स नॉट अ डांस। ओके, बॉल मीन्स एन ऑब्जेक्ट, अ टॉय। ठीक है, नाउ सी, इट वॉज रिटन बाय जॉन बैरिमन। जॉन बैरिमन ने इसको लिखा था। ओके, एंड ही वॉज बॉर्न ऑन 25th अक्टूबर इन 1914. So, and he is the best known for his dream songs. Okay, and it is a sequence of 385 poems. He also won the Pulitzer Award or prize for the dream songs, and he also won the National Book Award. All right, and he is from a confessional group. Confessional means he wrote about the innermost feelings of life. For example, we can take the Robert Frost. ठीक है ना, he was an reputed and a great poet also. He used to write on the road, yellow words, fire, ice, you know. तो वो एक that level, वो एक दूसरे level का था, ठीक है? And he used to write on the innermost feelings of our life. Okay. So now, before going to start, I want to say one thing, or you can say this is the concept of this poem. Childhood is that phase of life one is carefree, means free from all of responsibilities of life. Okay, and in this time phase we do not have to care about the earning money and the taking care of our belongings, but gradually once we grow up, जब हम बड़े होते हैं तो we face the harsh realities of the life. कि जैसे जैसे हम बड़े होते हैं, बचपन क्या होता है, बहुत ही free होता है, ठीक है ना, there is no foundation to earn money, ठीक है, और कि अपनी जो possessions हैं, जो belongings हैं, उनको संभाल कर रखना बिल्कुल free होता है. बट जैसे जैसे we grow up, जैसे जैसे हम बड़े होते हैं तो we have to face the realities, harsh realities or cruel realities of life. And in this poem, poet want to say, this is a story about a boy who has lost his ball. Ek boy ki story hai jo apni ball ko kho deta hai. And at that time, the poet was also there. The poet was standing at some distance and he was looking at that boy. So he has lost his ball and that ball doesn't cost too much and not difficult to buy another ball. But still the boy was upset and helpless at that time. Now the poet thinks, now what will he do? Ki ab wo kya karega? And wo kya soch raha hai is waqt? So let's find out ki what the poet thinks about this. What is the boy now who has lost his ball? What is he to do? I saw it go merrily bouncing down the street and then merrily over there it is in the water. So you can see the poem start with the question. Okay, poet is questioning here, and at the same time the poet was also there and he was standing at some distance there. Okay, so what is the boy? Boy now, poet after losing his ball, the poet said कि अब boy क्या करेगा? Who has lost his ball? जिसने अपनी ball को खो दिया है. What is he to do? I saw it go merrily. और मैंने उस ball को जाते हुए देखा है. Merrily, bouncing. Bouncing कहते हैं up and down. उछलता हुआ, jump करते हुए. वो street में and then merrily. और फिर वो खुशी से, happily. Merrily मतलब happily. Over there it is in the water. वो वहाँ water में, वहाँ एक water body is there maybe. वहाँ उसमें वो fell into the river. So the ball is going away from the boy and fell into the
river. So in this stanza, the poet is trying to understand what is the reaction of the boy is going to be, and he is also trying to ask himself that what will the boy do after the losing his ball. Okay, so now see, next, no use to say, oh, there are other balls. And ultimate shaking grief fixes the boy as he stands rigid, trembling, staring down all his young days into the harbor's veer. No use to say, देखा कि ये there is no use to say, उस boy को कुछ भी कहने का मतलब need नहीं है, because there are other balls, के और भी ball है, मतलब उनको ये कहने की भी हिम्मत नहीं हो रही कि वो उसके पास जाएं और बोलें कि वो एक ball के लिए why is he crying, there are other balls too. And ultimate shaking grief, और वो जो दुख है उसकी, losing है जो ball का, खो गई जो उसकी बॉल, उसके लिए वो बहुत ग्रीफ, ग्रीफ कहते हैं सौरो, दुख में, उस दुख ने उसको हिला दिया. एंड फिक्स इज द बॉय, और बॉय बिल्कुल फिक्स हो गया विदाउट मूविंग एज ही स्टैंड रिजिड ट्रैम. रिजिड कहते हैं हम, जिसको हिंदी में कठोर कह सकते हैं, मीन्स हार्ड. ट्रैम्बलिंग मीन्स कांपना, शिवरिंग. स्टेरिंग कहते हैं गेजिंग या लुकिंग, देखना एक टक. Down all his young days into the harbor, यानी कि वो अपने young days की जो memories थी into the harbor, उस harbor, harbor कहते हैं हम where the port, sea port जिसको कहते हैं, जहाँ ships वगैरह आते हैं, बंदरगाह we can say in Hindi also. So in this stanza I want to tell you the poet symbolize a ball. Ball stands for your memories in your life which are already gone. And you can never get them back. And the ball stands for your loved ones. After the death, they have gone and only the memories are left with you. Okay, तो यहाँ ball को symbolize किया है. तो like this, the boy का जो एक loss है ball का, तो this is not an ordinary loss of a ball. ठीक है, ये ordinary loss नहीं है. What he has lost, जो उसने खोया है, जो ball है, is not simply a ball. ठीक है, इट इज क्या है उसकी मेमोरीज ऑफ हिज यंग डेज, उसकी यंग डेज की चाइल्डहुड मेमोरीज हैं, दैट इज अटैच टू द बॉल, कि ही वॉज प्लेइंग, और वो बंदरगाह वो एक सेम प्लेस था जहाँ वो क्या ही वॉज प्लेइंग विद द बॉल विद हिज फ्रेंड्स. ठीक है, तो वो जो बॉल के साथ उसका जो अटैचमेंट था, ठीक है, वो उसको क्या लगता है कि बॉल के जाते ही उसकी सारी मेमोरीज क्या हुई, हैज गॉन विद द बॉल. ठीक है, तो यहाँ पर जो बॉय है, ही मस्ट लर्निंग समथिंग न्यू फ्रॉम दिस एक्सपीरियंस ऑफ लॉसिंग समथिंग, कि कुछ खो गया उससे वो कुछ एक नई चीज वो यहाँ पर सीखता है. ठीक है, तो पोइट वांट टू से कि दैट इज नॉट ए ऑर्डिनरी बॉल, उस बॉल के साथ उसका अटैचमेंट था, वो मेमोरीज या दैट इज अटैच टू दैट बॉल. ठीक है, इसलिए अदर बॉल का उसको बोलना उनको ठीक नहीं लगा, उनको कहा नो यूज, क्योंकि उसके साथ उसकी मेमोरीज जुड़ी हुई थी. सो मीन्स द पोइट वांट टू से इन दिस स्टेंजा दैट बॉल इज नॉट अ सिंपली बॉल. ठीक है, वो बॉल उस बच्चे के लिए क्या थी, उसके साथ उसकी बहुत सारी मेमोरीज अटैच थी. ठीक है, तो बॉय वॉज वेरी अपसेट एंड लुकिंग सैड वेन ही थिंक ओवर हिज लॉस. ओके, so now see the poetic devices used in this. What is the boy and what dono like consecutive lines, same word ka repeat ho raha hai, to yahan hamara anaphora hai, anaphora and repetition. Now I am telling you what is the repetition. Repetition is a word ka repeat hota hai jab kisi line mein, aur anaphora kya hota hai, wo lines hi same word se start hoti hai. ओके, तो यहाँ व्हाट रिपीटेशन है, तो रिपीटेशन इज आल्सो हियर. एंड वन मोर इज एजोनेंस. ओके, एजोनेंस क्या होता है, रिपीटेड साउंड ऑफ अ वोवल. यू कैन सी हियर बॉय, नाउ में ओ, हु लॉस्ट, तो यहां पर क्या है, एजोनेंस. एंड वन मोर इज देयर
मैरिली बाउंसिंग डाउन द स्ट्रीट, ये एक हमारे जब हम सोचते हैं मैरिली हैप्पीली बाउंसिंग जंप उछलती हुई बॉल जा रही है, तो एक सीन हमारे सामने आंखों के आगे आ जाता है। तो इमेजरी इज ए डिवाइस वेयर यू फॉर्म अ पिक्चर बाय रीडिंग समथिंग, सो इमेजरी इज ऑल्सो हियर। ओके, तो दिस दीज आर द पोएटिक डिवाइस यूज इन दिस, और इसमें कोई राइमिंग स्कीम नहीं है, यू कैन सी। नाउ द थर्ड स्टैंजा, हिज बॉल वेंट आई वुड नॉट इंट्रोड्यूस ऑन हिम अ डाइम। डाइम इज अ करेंसी, अमेरिकन करेंसी, वी कैन से 10 सेंट्स। डाइम मीन्स 10 सेंट्स। अनदर बॉल इज वर्थलेस नाउ, ही सेंसेस फर्स्ट रिस्पॉन्सिबिलिटी। तो हियर द पोइट सैड दैट द बॉय वॉज वेरी सैड एट दैट टाइम एंड ही वॉज थिंकिंग अबाउट हिज चाइल्डहुड मेमोरीज, ठीक है, विच इज अटैच टू द बॉल, जो कि बॉल के साथ चली गई है। तो वो कहते हैं मैं उस वक्त आई एम नॉट गोइंग टू इंटरव्यू, मतलब कंसोल हिम, और मैं उसको डिस्टर्ब भी नहीं करना चाहता और कंसोल भी नहीं करना चाहता। वाई आ डाइम अनदर बॉल, ठीक है, एंड बिकॉज एट दिस टाइम ही विल नॉट एक्सेप्ट द बाय अ न्यू अनदर बॉल, यानी कि वो दूसरी बॉल के लिए भी मैं उसको नहीं कर सकता, वो उस चीज़ को एक्सेप्ट नहीं करेगा, जबकि उस बॉल की बॉल डजेंट कॉस्ट टू मच, ओनली 10 सेंट्स की है। वो इज वर्थलेस, वर्थलेस कहते हैं यूजलेस, कि ये सब अभी उसको दूसरी बॉल देना और उसको समझाना कि वो चली गई तो कोई बात नहीं, यू कैन बाय अनदर वन, सो दिस इज वर्थलेस, क्योंकि उसको समझ ही नहीं आएगा। एट दैट टाइम ही वॉज थिंकिंग एंड ही वॉज इन ग्रीफ, बिकॉज उसकी जितने भी चाइल्डहुड डेज की, यंग डेज की मेमोरीज थी जो कि अटैच थी उस बॉल के साथ, ठीक है, तो बॉल हैज़ गॉन। तो बॉल यहाँ पर बॉल को कंपेयर किया है बिलोंगिंग्स से। ओके, नाउ ही सेंसेज हिज फर्स्ट रिस्पॉन्सिबिलिटी। नाउ हियर द पोइट सेड द बॉय अंडरस्टूड एंड द रियलाइजेशन दैट, कि जो एक लॉस है कि हमारी लाइफ में हम जो भी कुछ चीज़ें खोते हैं उसके लिए वी आर बाउंड टू लूज द थिंग्स, बट वी आर सपोज टू टेकिंग केयर ऑफ आवर बिलोंगिंग्स। तो यहाँ पे उसको रिस्पॉन्सिबिलिटी का उसको रियलाइज होता है, बिकॉज हम क्या कर सकते हैं कि इन इन आवर लाइफ वी कांट रिप्लेस आवर द थिंग्स विच वी हैव लॉस्ट, जिन चीज़ों को हम खो चुके हैं उसको हम रिप्लेस नहीं कर सकते हैं। इन अ वर्ल्ड ऑफ पोजिशंस पीपुल विल टेक बॉल्स, बॉल्स विल बी लॉस्ट ऑलवेज लिटिल बॉय। हियर द पोइट सेड कि लिटिल बॉय, ये बॉय को एड्रेस करते हुए पोइट कह रहे हैं कि इन अ वर्ल्ड ऑफ पोजिशंस, ओके, पोजिशन मीन्स मटेरियलिस्टिक वर्ड, इट इज मटेरियलिस्टिक, मटेरियलिस्टिक वर्ड के लिए कहा गया है ये। ओके, तो इन अ वर्ल्ड ऑफ पोजिशंस पीपुल विल टेक बॉल्स, यहाँ बॉल्स आई एम रिपीटिंग अगेन, बॉल्स इज रेफर टू द बिलोंगिंग्स, कि इस मटेरियलिस्टिक वर्ड में, मटेरियलिस्टिक वर्ड मीन्स वर्ल्डली अफेयर्स, मतलब वी आर रनिंग आफ्टर द मटेरियलिस्टिक थिंग्स, पीपल विल टेक बॉल्स और बॉल्स विल बी लॉस्ट ऑलवेज लिटिल बॉय। तो हियर द पोइट वॉन्ट टू से कि पीपल्स आर रनिंग आफ्टर द मटेरियलिस्टिक नीड्स, के पीपल व्हेन दे हैव मनी दे आर वेरी हैप्पी एंड दे स्पेंड अ लॉट ऑफ मनी ऑन देयर नीड्स, ठीक है, दे वॉन्ट मैनी थिंग्स, ऑल राइट। सो द पॉइंट सेड द बॉल्स विल बी लॉस्ट ऑलवेज, कि हमेशा ही बॉल खो जाती है, एंड नो वन बाइज अ बॉल बैक, मनी इज एक्सटर्नल। एक्सटर्नल, एक्सटर्नल हम कहते हैं, एक्सटर्नल रेफर्स टू द थिंग्स इन विच वी आर नॉट अटैच इमोशनली, हमारी फीलिंग्स अटैच नहीं होती जिसके साथ, उसको हम एक्सटर्नल, इसलिए मनी को क्या कहा है, एक्सटर्नल है, कि ये बाहरी चीज़ है, वी कैन बाय मटेरियलिस्टिक थिंग्स, ठीक है, मनी कैन बाय मटेरियलिस्टिक थिंग्स बट नॉट एवरीथिंग, ऑल राइट। मनी से हम अपनी मटेरियलिस्टिक थिंग्स को खरीद तो सकते हैं, लेकिन हम हमारे फीलिंग्स और इमोशंस और इनको नहीं खरीद सकते। मनी कैन बाय अ न्यू थिंग्स, ठीक है, नॉट द इमोशंस एंड फीलिंग्स दैट इज अटैच टू द ओल्ड वंस। ही इज लर्निंग
वेल बिहाइंड दिस डेस्परेट आईज. डेस्परेट कहते हैं निराशा वाली आंखें, जैसे सैड आईज. ओके, ही इज लर्निंग वेल बिहाइंड. अब वो अच्छे से, नाउ ही अंडरस्टूड, द पोइट सेड नाउ ही अंडरस्टूड द एपिस्टोमोलॉजी कहते हैं नॉलेज ऑफ लॉस. अब उसको रियलाइजेशन हो गया है कि कोई चीज खोती है तो वी कांट गेन इट अगेन, तो उसको हम दोबारा नहीं. हाउ टू स्टैंड अप, नाउ ही अंडरस्टूड कि इट इज द पोइट सैड कि इट इज द पोइट सैड कि इट इज द हाउ शुड वन लर्न टू बी रिस्पॉन्सिबल. उसको ये भी सीखना है कि कैसे रिस्पॉन्सिबल होना है. एंड हाउ टू स्टैंड अप अगेन अगेंस्ट द सोरोज ऑफ लाइफ एंड ट्रबल्स ऑफ लाइफ. कैसे हम उस चीज़ को फेस कर सकते हैं, कि स्टक नहीं होना. कोई इंसिडेंट हो गया, कोई ठीक है, कोई भी सोरो है, कोई भी दुख है, तो जस्ट मूव ऑन. थ्रोइंग वॉट एवरी वन मस्ट वन डे नो एंड मोस्ट नो मैनी डेज हाउ एंड स्टैंड अप. ठीक है, तो यहाँ एक इम्पॉर्टेंट रियलाइजेशन है कि वी ऑफन लूज मैनी थिंग्स. ठीक है, हम हमेशा बहुत सारी चीज़ों को खो देते हैं. ठीक है, बट वो दोबारा उसको हम नहीं कर सकते हैं, वो हमारी रिप्लेस नहीं हो सकती है. ठीक है, सो दिस इज द पोम. एंड वन मोर फिगर ऑफ स्पीच इज ऑल्सो हेयर, यू कैन सी हेयर, बाय बॉल बैक. एलिट्रेशन इज हेयर, एलिट्रेशन. ओके, सो दिस इज द पोइम, दैट्स ऑल. एंड गिव योर वैल्यूएबल कमेंट्स ऑन द कमेंट बॉक्स. सो दैट्स ऑल, थैंक यू.